हेलो दोस्तों, विश्वकर्मा मोबाइल सॉल्यूशन में आपका स्वागत है। आज हमारे पास एक फ़ोन है जो सैमसंग का, देख सकते हैं आप मॉडल नंबर सैमसंग का J7 प्राइम है। ठीक, SMG610F जिसका मॉडल नंबर है। इसको मैं FRP लॉक लगवाया है, तो इसको FRP अनलॉक कैसे करेंगे आइए देखते हैं वीडियो में। तब सबसे पहले हम वाईफाई से कनेक्ट करते हैं। जैसे कनेक्ट हो चुका है, नेक्स्ट करेंगे। मतलब स्क्रॉल ऊपर करके उसके बाद नेक्स्ट। जैसे कि हमारे पास पैटर्न नहीं है, कुछ भी नहीं है हमारे पास, उसमें गूगल अकाउंट भी नहीं है, तो अब इसको FRP अनलॉक कैसे करेंगे आइए देखते हैं। तो इसके लिए जो हमें ज़रूरत पड़ेगी, एक सिम कार्ड की, ठीक, कोई भी सिम कार्ड हो, और एक इजेक्टर टूल, सिम इजेक्टर टूल, ठीक। तो तीन हमें इसको ज़रूरत पड़ेगी। तो इसको हम, और सिम कार्ड में जो है हम लोग सिम लॉक लगा के रखेंगे। ठीक, लगाने के बाद इसको इसके ट्रे में इंसर्ट करेंगे और उसके बाद मोबाइल में डालेंगे। इसको मोबाइल में लगाएंगे। ओके, लगा दिया। लगाने के बाद देख सकते हैं दोस्तों, ये पिन मांग रहा है, तो पिन इसको नहीं देंगे हम लोग। इसको हम लोग इजेक्ट करेंगे। ठीक, इसको प्रेस करके और उसके बाद ये बटन को प्रेस करेंगे। ये इजेक्ट किया और इसको ये दबा के लॉक किया। उसको फिर लॉक को हम खोलेंगे। जी दोस्तों, इसको हम अनलॉक करेंगे। इसको बंद किए, इसको फिर से दबाएंगे। ओके, इसको नीचे करेंगे, ऐसे नीचे तो है नोटिफिकेशन। इसको हटा सकते हैं, सिम ट्रे को हटा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद इसको हम जाएंगे यूट्यूब पे, नीचे सबसे यूट्यूब है। ओके, यूट्यूब, नेट नोटिफिकेशन, अबाउट, टर्म्स सर्विस, स्टार्ट। तो इसमें हम लोग टाइप करेंगे क्विक शॉर्टकट मेकर, QUICK मेकर, क्विक शॉर्टकट मेकर। इसको हम लोग डाउनलोड करेंगे। जैसे डाउनलोड हो रहा है, डाउनलोड हो गया। इसको हम लोग इंस्टॉल करेंगे। ओपन। यहाँ हम लोग टाइप करेंगे सेटिंग।
SETTING सेटिंग ओके करके देखो सेटिंग यहाँ है। ओके, फर्स्ट ट्राई आ गया, यहाँ पे सेटिंग खुल गया, इसका ओपन हो गया। उसके बाद हम लोग जाएंगे बायोमेट्रिक्स एंड सिक्योरिटी में। ओके, फिंगरप्रिंट स्कैनर, कंटिन्यू, पैटर्न लगा देंगे कोई भी हम, जैसे मान लीजिए हम यही सिंपल लगा देते हैं फिलहाल एग्जांपल के लिए। उसके बाद हम अपना फिंगर लगाएंगे। कंटिन्यू, जैसे फिंगरप्रिंट हमारा सेट हो चुका है, डन। सो हम क्या करेंगे, सिंपल तरीका, इसको हम बैक आ जाएंगे, बैक आ गए। अब नेक्स्ट करेंगे। ओके, नेक्स्ट, ओके, हम लोग जो पैटर्न आता है वो पैटर्न यहाँ डालेंगे। जैसे यहाँ खुल गया, ओपन हो चुका है। स्किप कर देंगे इसको, गूगल अकाउंट मांग रहा है, उसके भी जरूरत नहीं है। उसका नेक्स्ट, एक्सेप्ट, देख सकते हैं दोस्तों, हमारा फ़ोन जो है ऑन हो चुका है। जो कि एंड्रॉयड 8 है, ओरियो पे। ठीक, जेसन टाइम, जी